कुछ लोग अजीब होते हैं, इंतहाई सख्त मिजाज और बदतमीज। आपसे जब मिलेंगे झगड़ा करेंगे, मगर उनकी आंखें और उनके अल्फाज इल्तिजा करते रहते हैं कि हमें छोड़कर ना जाना, हम अकेले नहीं रह सकते, नजर आते रहना। और कुछ लोग इल्तिजा करते नजर आते हैं कि अपना लो, हमें छोड़कर मत जाना हमें, मगर उनकी आंखों पर लगे ताले चीख चीख कर उनके खोखलेपन को जाहिर कर रहे होते हैं। इंसान एक पहेली है और मेरे पास पहेलियां सुलझाने का वक्त नहीं। इससे बेहतर है खूब मेहनत करो, रिज्क हलाल कमाओ, इंसानों की छुपकर मदद करो और रफू चक्कर हो जाओ। अपने फराइज पूरे करो और मीठी नींद सो जाओ। इंसानों पर तके ना लगाओ, आखिर में खाली हाथ रह जाओगे। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें और बेल का बटन भी जरूर दबाएं।